नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग। मैं दोलू आप लोगों के सामने फिर से एक बार एक नई वीडियो लेते आया हूँ। जो कि अब हमारे बीच में आज दौलत भैया नहीं है, वो कहीं गए हुए है। तो आज की पूरी वीडियो मैं बनाऊंगा आप लोगों के लिए। तो मैं आप लोगों के लिए एक दली लेते आया हूँ। दली नहीं, दली जो हाथ में पहनते, दली हाँ वो लेते आया हूँ। तो वो चलेंगे हम अनबॉक्सिंग। तो जो भी मेरे चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब का बटन है वो कर दीजिए, बेल आइकन है वो कर दीजिए और इस वीडियो तो पूरी लेते। ठीक है, तो चलते अनबॉक्सिंग ठुलू। मैं तैता लग रहा हूँ दोस्तों, अच्छा लग रहा हूँ। तो गाइस, हमारी वीडियो तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे हमारी वीडियो सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बहुत सारा आप अपना प्यार दीजिए। ठीक है, तो हम मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड नाइट, बाय बाय, टाटा।